In second lecture, I have taught you the some important topics and the graph related to it. तो होप कि आपने वो दोनों वीडियो देखा हो। आप वो दो वीडियो को जब देखेंगे तो ये वीडियो और अच्छे से क्लियर आएगा आपको। तो ये थर्ड लेक्चर है अपना, जिसमें आइंस्टाइन के एक्सप्लेनेशन के बारे में पढ़ेंगे, तो इसको अच्छे से समझेंगे। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आइंस्टाइन का एक्सप्लेनेशन। इसी में मैं आपको फोटोन थ्योरी के बारे में भी बताऊंगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और रिसेंट एग्जाम्स में कई बार आ चुका है। इवन लास्ट ईयर एग्जाम में भी आइंस्टाइन के फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में आया था। ठीक है, तो आप ध्यान से समझेंगे, फुल्ली थ्योरेटिकल एक्सप्लेनेशन है। तो जो पहला, और आप पहला दो वीडियो जरूर देखना, तभी आपको और अच्छे से क्लियर हो। तो आइंस्टाइन ने अब क्या करा, अपने जने अभी तक जो भी पढ़ा है, ठीक है, जो भी पढ़ा है, तो उसमें जो एक्सप्लेनेशन किया गया था वो लाइट के वेव नेचर को मान के किया गया था। मतलब आइंस्टाइन से पहले जो भी साइंटिस्ट थे उन्होंने रेडिएशन को वेव नेचर मान के के सारे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन करा। ठीक है, ऐसा ही कुछ हमने सेटअप बनाया था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का। मैं फिर से बना रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा याद भी आ जाए और मुझे समझाना आसान हो। तो यहाँ से इंटेंसिटी लाइट का फॉल करता था, इलेक्ट्रॉन का इमिशन होता था। तो अब तक जो भी एक्सपेरिमेंट हुआ था, आइंस्टाइन से पहले एक्सपेरिमेंट करा गया था जिसका एक्सप्लेनेशन दिया गया था लाइट के वेव नेचर को मान के। बाकी सारे साइंटिस्ट ने लाइट को वेव नेचर मान के एक्सप्लेन किया था। ठीक है, उन्होंने क्या एक्सप्लेन किया था, तो सिंपली उन्होंने बताया था कि लाइट का इंटेंसिटी फॉल करता है, किसी इंटेंसिटी और फ्रीक्वेंसी का रेडिएशन फॉल करेगा तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन को वर्क फंक्शन के बराबर एनर्जी मिलेगा और इलेक्ट्रॉन का इमिशन हो जाएगा। वर्क फंक्शन मतलब वो अमाउंट ऑफ एनर्जी जिस पे इलेक्ट्रॉन अपने मेटल को छोड़ के बाहर आ जाए, तो वर्क फंक्शन वाला एनर्जी मिलेगा, बाहर आ जाएगा। ये सारे एक्सप्लेनेशन लाइट के वेव नेचर के मान के था। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि आइंस्टाइन आते हैं, उन्होंने कहा कि एक्सपेरिमेंट तो बिल्कुल सही था, ठीक है, लेकिन एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन जो किया गया है वो गलत तरीके से किया गया है, वो सही नहीं है। तो पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि उन्होंने कैसे क्या कहा, क्या कह के गलत साबित किया, क्योंकि उन्हें गलत तो नहीं कह सकते, कुछ लॉजिक देना होगा, रीजन देना होगा। तो आइंस्टाइन ने क्या कह के इनके एक्सप्लेनेशन को, ध्यान से सुनना, एक्सपेरिमेंट सही था, एक्सपेरिमेंट में बिल्कुल गलती नहीं था कोई भी। एक्सपेरिमेंट का एक्सप्लेनेशन जो फिजिक्स में दिया गया वो गलत था, तो उसको आइंस्टाइन ने गलत कैसे साबित किया और देन उन्होंने कैसे इसको करेक्ट किया, मैं दोनों बताऊंगा। तो पहले गलती कैसे बताया इसमें ये बताता हूँ। उन्होंने क्या कहा कि एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन जो होता है वो, अगर ध्यान से देखें तो ये न्यूक्लियस होता है और इलेक्ट्रॉन्स जो होता है वो अपने ऑर्बिट्स में कंटिन्यू घूम रहा होता है और बहुत तेजी से घूम रहा होता है। ठीक है, बहुत हाई स्पीड पे एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा था। मतलब एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन स्थिर स्टिल अपनी पोजीशन पे नहीं रहता है। इट मीन्स व्हाट, बाकी साइंटिस्ट लोगों ने कहा, उन्होंने बताया कि बाकी साइंटिस्ट लोग ये कह रहे हैं कि लाइट का रेडिएशन फॉल कर रहा है, धीरे धीरे करके ये इलेक्ट्रॉन एनर्जी को गेन करता है। गेन करते करते जब इस इलेक्ट्रॉन को वर्क फंक्शन के बराबर, मतलब बाहर निकलने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो अगर मिल जाता है तो इलेक्ट्रॉन का इमिशन स्टार्ट हो जाता है। आइंस्टाइन ने कहा कि एक एटम के अंदर जब इलेक्ट्रॉन कंटिन्यू घूम रहा होता है तो ये इलेक्ट्रॉन स्थिर आराम से यहाँ रुक के आराम से वो एनर्जी गेन करे, इतना टाइम इस इलेक्ट्रॉन के पास कहाँ है। ये इलेक्ट्रॉन जब तक यहाँ आएगा तब तक पता लगा दूसरा इलेक्ट्रॉन से इसका कोलिजन होगा, ये इलेक्ट्रॉन मान लेते नीचे आया, फिर तीसरा इलेक्ट्रॉन यहाँ जगह लेगा। ये सब चीज़ें इतना रैंडम और इतना फास्ट होता है कि इलेक्ट्रॉन को रुक के और आराम से एनर्जी गेन करने के लिए फुर्सत ही नहीं है। ठीक है, उन्होंने तो इलेक्ट्रॉन तो कंटिन्यू मूव करते रहता है, तो फिर इलेक्ट्रॉन एनर्जी गेन किया कैसे, यहाँ से उन्होंने, ये सबसे मेन पॉइंट था जिसपे उन्होंने बाकियों को गलत कहा। ठीक है, गलत कहा कि वेव नेचर, क्योंकि बाकी लोगों ने क्या कहा, वेव की तरह लाइट फॉल करेगा धीरे धीरे करके ये एनर्जी गेन करेगा। और इस एक्सपेरिमेंट को भी उन्होंने करा, तो ये आपको भी क्लियर हो रहा है कि सही बात है। यहाँ से एनर्जी आ रहा है तो रुक के एनर्जी वर्क फंक्शन में एनर्जी लेगा, इतना टाइम में तो इलेक्ट्रॉन यहाँ चलाएगा, दूसरा आ जाएगा, इतना टाइम है नहीं। तो फिर क्या है, फिर उन्होंने कहा, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने कहा कि ये एक्सपेरिमेंट जो है इसमें जैसे ही किसी पार्टिकुलर फ्रीक्वेंसी का लाइट फॉल करता है, रेडिएशन फॉल करता है, इंस्टेंट इलेक्ट्रॉन का इमिशन स्टार्ट हुआ। मतलब इसमें जो भी गैल्वेनोमीटर लगा है उसमें करंट तुरंत शो किया। इट मीन्स रेडिएशन फॉल किया, करंट शो किया, मतलब चीज़ें इंस्टेंट हो रही है। जो बाकी साइंटिस्ट वेव नेचर मान के एक्सप्लेन किया उसमें टाइम लगना चाहिए, है ना, वेव नेचर के अकॉर्डिंग वो गेन करेगा तब जाके बाहर है, कुछ टाइम लगना चाहिए। और कैलकुलेटेड डाटा के अकॉर्डिंग देखे तो इसमें घंटों टाइम लगेगा। मतलब यहाँ हमने रेडिएशन फॉल कराया तो 1 आध घंटे आराम से बैठो भाई, उसके बाद फिर इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिलेगा तब वो बाहर आएगा। बट एक्सपेरिमेंट में तो ऐसा हुआ नहीं, रेडिएशन फॉल किया, इलेक्ट्रॉन का इमिशन स्टार्ट हुआ एक पार्टिकुलर फ्रीक्वेंसी, कट ऑफ फ्रीक्वेंसी के बराबर, ताकि इलेक्ट्रॉन का इमिशन हो सके। तो रेडिएशन फॉल किया, इलेक्ट्रॉन बाहर आया।
तो यहाँ से उन्होंने गलत किया। आपको समझ आया? तो उन्होंने क्या बताया, इलेक्ट्रॉन, एक तो इलेक्ट्रॉन अपने मेटल के अंदर या एटम के अंदर स्थिर नहीं रहता, वो कंटिन्यू घूम रहा होता है। दूसरा, तो एनर्जी वो गेन करेगा नहीं, तो वेव पिक्चर पॉसिबल है नहीं। दूसरा, वेव पिक्चर के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन के एमिशन में बहुत टाइम लगना चाहिए, ठीक है, लेकिन ये प्रोसेस तो इंस्टेंट हो रहा है। तो आप होप कि आपको ये 2 पॉइंट समझ आया हो, जिससे उन्होंने आइंस्टाइन के बाकी साइंटिस्ट को आइंस्टाइन ने गलत प्रूफ किया कि वेव पिक्चर से नहीं। तो अब उन्होंने गलत कैसे प्रूफ करा, ये आपको समझ आया। अब अपन देखते हैं कि उन्होंने क्या थ्योरी दिया। अब गलत प्रूफ करने के बाद उन्हें थ्योरी भी तो देना होगा, क्योंकि एक्सपेरिमेंट में कोई खोट नहीं है, एक्सपेरिमेंट बिल्कुल सही है, एक्सपेरिमेंट का सही एक्सप्लेनेशन आना चाहिए। तो अब समझना, और ये फोटोन थ्योरी के बारे में मैं डिस्कस कर रहा हूँ, तो ये आपको समझ आएगा। अब क्या होता है, अब उन्होंने क्या बताया, उन्होंने बताया कि लाइट के पास जो है छोटे छोटे एनर्जी के पैकेट होते हैं, जिसको उन्होंने क्वांटा ऑफ एनर्जी बोला, बाद में उसका नाम चल के फोटोन दिया। लाइट के पास छोटे छोटे एनर्जी के पैकेट होते हैं, जिसके पास एनर्जी h म्यू के बराबर होता है। उस पार्टिकल का नाम उन्होंने फोटोन दिया, जो कि न्यूट्रल पार्टिकल है, ठीक है, और मासलेस पार्टिकल है, और लाइट के स्पीड से चलता है। ये 3 प्रॉपर्टी था, न्यूट्रल था मतलब कोई चार्ज नहीं था, मासलेस था, और वो लाइट के स्पीड से चलता है। ऑब्वियस सी बात है, रेडिएशन में है। तो उन्होंने क्या कहा कि जो एनर्जी, इलेक्ट्रॉन जो एनर्जी गेन करता है वो इंस्टेंट गेन करता है, टाइम नहीं लेता है। मतलब इस लाइट के पास छोटे छोटे एनर्जी के पैकेट है, जिसके पास कुछ एनर्जी है h म्यू के बराबर। अब सपोज इस फोटोन, जो ये फोटोन जो इस इलेक्ट्रॉन से अभी जस्ट टकराने वाला है, ठीक है, इस फोटोन के पास जो एनर्जी है वो h म्यू के बराबर है, और इसको इलेक्ट्रॉन को जो बाहर आने के लिए एनर्जी चाहिए वो फाई चाहिए, वर्क फंक्शन के बाद, सपोज, है ना। या ऐसा सिंपल लैंग्वेज में समझना तो आप ऐसे समझो कि मान लेते हैं, एक रफ डाटा मान लेते हैं कि 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी है फोटोन के पास, और इसी इलेक्ट्रॉन को बाहर आने के लिए जो एनर्जी चाहिए वो सपोज 90 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, मान लेते हैं, कुछ भी एक रफ डाटा। तो अब ये फोटोन आ रहा है, उन्होंने बताया कि इस फोटोन की जो प्रॉपर्टी है वो ये फोटोन अपनी एनर्जी को इंस्टेंट, एक झटके में रिलीज करता है, वो धीरे धीरे नहीं देगा। फोटोन के पास एनर्जी है, एनर्जी आता है, और इलेक्ट्रॉन यहाँ इस इलेक्ट्रॉन से ऐसे टकराया, और एट द इंस्टेंट अपनी एनर्जी को उसने लूज करा, और उसी मोमेंट पे, एट द मोमेंट डिसाइड होगा, उस इलेक्ट्रॉन को चाहिए 90, फोटोन से मिला 100, इलेक्ट्रॉन का इमिशन हो जाएगा, है ना। तो इलेक्ट्रॉन का बाहर हो जाएगा। मान लेते हैं इस इलेक्ट्रॉन के पास, फोटोन के पास 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी था, फोटोन को चाहिए था कितना, 90 इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी। अब ये फोटोन आता है 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का, और एक इलेक्ट्रॉन को बाहर आने के चाहिए 90 इलेक्ट्रॉन, आता है, टकराता है, वर्क फंक्शन चाहिए 90, मिला 10, बाहर नहीं आएगा। मतलब चीज़ें इंस्टेंट डिसाइड होती है। ये वैसे ही जैसे मान लो एक बकेट है, ठीक है, बकेट से मैं मग से धीरे धीरे करके पानी निकाल रहा हूँ, ठीक, ये हो गया वेव पिक्चर। मैं बकेट उठाता हूँ और पूरे एक झटके में पूरा उड़ेल देता हूँ ऐसे। दिस इज कॉल्ड पार्टिकल, आइंस्टाइन का फोटोन पिक्चर ऑफ लाइट, जहाँ एनर्जी इंस्टेंट रिलीज होता है ना। बकेट को पूरा पकड़ के पूरे पानी को गिरा दो, इंस्टेंट सारा पानी गया, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं समझाने के लिए टर्म यूज कर रहा हूँ, सी वर्मा बुक में भी इस तरह से एक्सप्लेन करा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे इंस्टेंट डिसाइड हुआ। तो अब आपको समझ में आया आइंस्टाइन ने क्यों कहा। बाकी साइंटिस्ट जो कहते कि टाइम लगेगा तो इलेक्ट्रॉन रुकेगा कहाँ, यहाँ कोई भी तो इलेक्ट्रॉन रहा होगा जिससे आके टकराया, लाइट का रेडिएशन, इलेक्ट्रॉन का इमिशन हो गया, ठीक है। तो यहाँ से आपको समझ आया हो फोटोन पिक्चर ऑफ आइंस्टाइन, आइंस्टाइन ने क्या बताया और कैसे अपने थ्योरी को एक्सप्लेन करा, ठीक है। तो यहाँ से उन्होंने फोटोन पिक्चर, उनका जो फोटोन पिक्चर, और इसके लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला था इस फोटोन थ्योरी के लिए। अब देखिए, अब थोड़ा सा और इसको समझते हैं कि अब जो ये इलेक्ट्रॉन है, ये जो इलेक्ट्रॉन है, इसको चाहिए था 90 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और मिला फोटोन से कितना मिला, 100 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। एक्स्ट्रा कितना मिला, चाहिए था 90, मिला 100, एक्स्ट्रा कितना मिला, 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहाँ जाएगा, इलेक्ट्रॉन के काइनेटिक एनर्जी में। मतलब इलेक्ट्रॉन अब मेटल को छोड़ के बाहर आएगा तो कुछ रफ्तार से, कुछ एनर्जी के साथ आएगा। तो कितनी एनर्जी से आएगा, जो चाहिए और उससे कितना ज़्यादा मिला था। सपोज मैं मार्केट जाता हूँ और मेरे पास 100 रुपीज़ है, ठीक है, 100 रुपीज़ है, और मुझे जो सामान लाना है मार्केट से वो 90 रुपीज़ का है। तो 100 मेरे पास है एनर्जी,
मेरे पास जो पैसा है वो 100 है, मुझे खर्च 90 करना है, तो जो 10 बच गया वो क्या हो गया, 10 मेरे पास एनर्जी है। अब मेरा जो बैलेंस है, वॉलेट का बैलेंस है वो 10 रुपये है, तो 10 रुपये क्या हो जाएगा। तो ठीक उसी तरह इलेक्ट्रॉन को चाहिए था, मान लेते हैं मैं सिंपल लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, 100 चाहिए, 90 चाहिए था, मिला 100, तो एक्स्ट्रा 10 कहाँ खर्च करेगा, इलेक्ट्रॉन की एनर्जी के रूप में, जो इलेक्ट्रॉन बाहर आएगा उसका एनर्जी। कोई इलेक्ट्रॉन को सपोज मान लो कि 70 इलेक्ट्रॉन वोल्ट ही चाहिए था और मिल गया 100, तो उसको पास कितना इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक्स्ट्रा बचा, 30 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो अब एक इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन जो बाहर आया वो 30 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से बाहर आएगा। जब ये इलेक्ट्रॉन, क्योंकि जो एक्स्ट्रा है उसकी खुद की एनर्जी होगा, ये इलेक्ट्रॉन की खुद की एनर्जी होगा, तो ये 10 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये 30 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, इट मीन्स व्हाट, सिंपल मतलब ये तेजी से बाहर आएगा, ये धीरे धीरे बाहर आएगा, क्योंकि आपके पास जितना ज़्यादा पैसा होगा आपका मन उतना हाई होगा, है ना। इस लैंग्वेज से मैं समझाने के लिए बस यूज कर रहा हूँ। तो आई होप कि आपको समझ आया हो। तो यहाँ से मैं आइंस्टाइन का एक इक्वेशन लिखता हूँ कि काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन, अगर मैं काइनेटिक, ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन है, फोटोन का जो एनर्जी है वो कितना उन्होंने बनाया, एच म्यू। अच्छा, एच इज व्हाट, प्लैंक कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू 6.63 इंटू 10⁻⁻34 होता है। म्यू इज फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो फोटोन की एनर्जी है एच म्यू, इलेक्ट्रॉन को चाहिए वर्क फंक्शन के बराबर, तो काइनेटिक एनर्जी ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना हो जाएगा, जितना मिला एच म्यू के बराबर मिला, खर्च कितना किया, 5, वर्क फंक्शन के बराबर खर्च किया। तो ये एक इंपॉर्टेंट आइंस्टाइन का यही फोटो इलेक्ट्रिक इक्वेशन जिसको बोलते हैं, काइनेटिक एनर्जी ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन इज एच म्यू माइनस 5, जहाँ एच म्यू क्या है, फोटोन का एनर्जी, और फोटोन की प्रॉपर्टी मैंने आपको बता ही दिया है ना, फोटोन, है ना। तो अब यहाँ से अब एक दो चीज़ें मेरी और सुनो, एक इंपॉर्टेंट बात कि अब बात आती है, तो यहाँ से जैसे अब लाइट का वेव पिक्चर तो हमने वेव ऑप्टिक्स में देखा, जहाँ इंटरफ्रेंस, डिफ्रैक्शन, ये सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करने के लिए जो अब वेव ऑप्टिक्स में आपने पढ़ा होगा, इंटरफ्रेंस और डिफ्रैक्शन, वहाँ हमने वेव नेचर से प्रूफ किया, वेव नेचर मान के लाइट का, वहाँ हमने वेव नेचर माना, वहाँ आइंस्टाइन की थ्योरी को हमने नहीं पढ़ा भी नहीं था, तो लाइट के वेव नेचर को मान के प्रूफ करा। अब जब फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आता है तो यहाँ हम वेव पिक्चर से इसको प्रूफ नहीं कर पाए, क्योंकि वेव पिक्चर से अगर प्रूफ करें तो गलत हो रहा है, तो यहाँ पार्टिकल नेचर से, लाइट के पार्टिकल नेचर से प्रूफ करा हमने। तो लाइट के पास दो नेचर होता है, वेव नेचर और पार्टिकल नेचर। चैप्टर का नाम भी है डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन, रेडिएशन मीन लाइट, डुअल मतलब डबल नेचर, दो नेचर, पार्टिकल नेचर भी और वेव नेचर। तो अब इसके बीच डिस्टिंग्विश हमें कैसे समझ आएगा कि कब लाइट पार्टिकल नेचर शो करेगा और कब वेव नेचर शो करेगा, तो समझना है। जब लाइट एटमॉस्फेयर में ट्रेवल होता हुआ आ रहा है, एटमॉस्फेयर वहाँ स्पेस से होता हुआ हमारे एटमॉस्फेयर में आ रहा है, मतलब इस जगह पे लाइट है, ठीक है, इस जगह पे लाइट है, तो जब वो ट्रेवल कर रहा होता है एटमॉस्फेयर में, एयर के अंदर, तो लाइट वेव पिक्चर को शो करता है। समझना मेरी बात को, लाइट वेव पिक्चर को शो करता है। जब लाइट मेरे बॉडी से टकराता है, इस बोर्ड से टकराता है, इस मार्कर से टकराता है, ये मेटल है, यहाँ एल्यूमिनियम है इस बॉर्डर पे, मेटल से टकराता है, तो लाइट पार्टिकल नेचर को शो करता है। फिर से सुनो, एयर में चलता है, लाइट जब ट्रेवल कर रहा होता है तो लाइट वेव नेचर को शो करता है, किसी बॉडी से, किसी पार्टिकल से, किसी मैटर से, किसी मास से टकराता है तो वो पार्टिकल नेचर शो करता है। तो अब आप डिस्टिंग्विश कर पाएंगे कि लाइट कब वेव नेचर शो करता है और कब पार्टिकल नेचर शो करता है। और जब पार्टिकल नेचर शो करेगा तभी ये फोटोन की थ्योरी हम लोग उसे एक्सप्लेन करेंगे। तो आप होप कि आपको चैप्टर का मेन थीम यहीं तक था। इसके बाद फिर है कुछ थ्योरीज और है, इसके बाद वेव पिक्चर ऑफ मैटर है, एंड देन एक एक्सपेरिमेंट है, डेविसन जर्मर एक्सपेरिमेंट, और उसके बाद तो अगले वीडियो में मैं वेव पिक्चर ऑफ रेडिएशन मैटर एंड डिवीजन जर्मर एक्सपेरिमेंट के बारे में बताऊंगा। उसके बाद एक वीडियो में मैं क्वेश्चन करा दूंगा कुछ, तो 5 वीडियो में अपना ये चैप्टर कंक्लूड हो जाएगा। चैप्टर का मेन थीम और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अपना कवर हो गया, जहां आपको ये होप समझ में आया हो। तो आप पीछे का भी वीडियो देख के तभी से देखना, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं।